Hi everyone, so this is Zainab, a summer intern under LexiZen company. So we were discussing about the fundamental rights and duties, and in the last video we had discussed about the fundamental rights, that how an umbrella of rights have been provided to us under our constitution, okay? So in this video we will discuss about the fundamental duties, that is obligations, and the Indian constitution. Okay, so let's start. So it was introduced back in 1976, but their enforcement remains a grave issue till now, and our fellow countrymen are yet to get accustomed to this idea of fundamental duties. And back then the committee, Swaran Singh committee, was introduced to set up to introduce this concept of fundamental duties in our constitution at that time. Well, fundamental rights are our rights, okay, and fundamental duties are the obligations which we have to do. Rights are being provided to us by our government under our constitution. Like right हम सरकार से मांग सकते हैं, लेकिन duty हमें करने ही करनी है, ठीक है? So now we'll discuss about the sources of fundamental duties. So back then I told you that we were inspired by the Soviet constitution, that's why we included this concept of fundamental duties into our constitution as well. So now we'll discuss that in how many countries it has been introduced till now. Well, it is insignificant to note that none of the constitution of Western countries specifically provide for the duties and obligations of citizens, and one of the democratic constitution of the world, that is Japanese constitution, it mentions certain duties of the citizens in it, okay? And in the Britain, Canada and Australia, the rights and duties of citizens are governed largely by common law and judicial decisions, okay? So Britain, Canada, Australia जैसी countries में जहाँ पर common law follow होता है, वहाँ पर fundamental duties से concept explicitly नहीं दिया गया है, और Japanese में दिया गया है, Japanese constitution में. और जो हमारा Indian constitution है उसमें explicitly एक दिया गया है, but not within the wider scope, because these are our duties, and इसको डाला गया है under chapter 51A before the DPSP, okay? And the French constitution makes only a passing reference to the duties of citizens. So the American constitution also provides for only fundamental rights and not duties of the citizens. तो हमने देखा कि जापानीज़ कॉन्स्टिट्यूशन के अलावा वर्ल्ड में कोई और ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है जिसने एक्सप्लिसिटली फंडामेंटल ड्यूटीज़ को प्रोवाइड किया हो, लेकिन हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इसको बहुत ही एक्सप्लिसिटली दे रखा है, ठीक है? और जो हमारी ड्यूटीज़ और हमारे राइट्स हैं, इनको हमने एक ऐसे संभाल के रखा है, बिकॉज उस टाइम पर क्या हुआ है, 1976 स्वरण सिंह की जो कमेटी बिठाई गई थी, दे फाउंड कि तो उस टाइम ये बोला गया था कि हमारी ड्यूटीज़ को इन्फोर्सिबल कर दिया जाए, लेकिन उस टाइम पे ये बोला गया कि नहीं, ऑलरेडी इमरजेंसी का टाइम था, तो इस वजह से ये कहा गया कि लोगों को और ज़्यादा इस चीज़ का डर आ जाएगा, दे विल फील थ्रेटेंड अगर हमने उनके ऊपर अपनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी डाल दी. तो इस वजह से हमने फंडामेंटल ड्यूटीज़ को इन्फोर्सिबल नहीं रखा गया, और राइट्स हमारे इन्फोर्सिबल हैं. सो ऐसा ही एक केस आया था, एम्स स्टूडेंट यूनियन वर्सेस एम्स AIR 2001 का केस है. सो इसमें क्या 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 कहा गया, दैट द फंडामेंटल ड्यूटीज़ दो नॉट एनफोर्सेबल बाय राइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, येट इट प्रोवाइड अ वैल्यूएबल गाइड एंड एड टू इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल इशूज़. तो जैसे हमने देखा कि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने फंडामेंटल ड्यूटीज़ और राइट्स के बीच में बहुत अच्छे से डिफरेंशिएट किया कि ड्यूटीज़ हमारी इन्फोर्सेबल नहीं हैं, बट दे स्टिल प्रोवाइड अ वैल्यूएबल गाइड एंड एड टू द कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल इशूज़. जिस बल्कि हमारे जो राइट्स हैं दे आर इन्फोर्सेबल अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन. एंड डॉक्टर्स को ये समझना चाहिए कि क्यों उनके ड्यूटीज़ इतनी इम्पॉर्टेंट है, एंड देश के प्रति उनको अपनी ड्यूटीज़ अच्छे से निभानी चाहिए. वो ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जो कि हमारे नेशन की सिक्योरिटी या सैंक्टिटी को कुछ भी इनहैंस करे.
तो इसके बाद कई बार ऐसा हुआ कि कोर्ट ने सोचा कि मतलब बोला भी गया कि हमने अपनी ड्यूटीज़ को इन्फोर्सेबल क्यों नहीं किया है। तो उस टाइम पे कोर्ट ने बोला कि ठीक है, इन्फोर्स हो सकता है, लेकिन ये देखो, ये काम तो पार्लियामेंट का है, तो हम ये काम में तो नहीं आएंगे, हम नहीं करेंगे। और ये भी उस टाइम पे देखा गया कि इन ड्यूटीज़ के अलावा और कौन कौन से ऐसे ड्यूटीज़ हैं जिनको हम इन्फोर्सेबल या ऐड कर सकते हैं। वेल, ड्यूटी नॉट टू इंडल्ज वन सेल्फ इन करप्शन एंड ड्यूटी टू रिस्पेक्ट ह्यूमैनिटी एंड ह्यूमन वैल्यूज़, ऐसी बहुत सी ड्यूटीज़ हैं जो अभी भी बात होती है कि इन्फोर्सेबल करें या क्या करें, किस चीज़ को लेकर। तो लास्ट में इसका यही निकला था फिर कि दैट फंडामेंटल ड्यूटीज शुड बी परफॉर्म्ड एंड डिस्चार्ज्ड बाय ऑल दोज हु एंजॉय देयर फंडामेंटल राइट्स अंडर पार्ट 3 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। सो आज ये हमारे मेन इश्यूज थे और ये मेन केसेस थे जो मैंने पहले आपको बताए, और अब भी कि कैसे कैसे करके फंडामेंटल ड्यूटीज़ और राइट्स को डिफ्रेंशिएट किया गया एंड क्या केसेस आए और कैसे कैसे इस चीज़ को आज तक हम इंटरप्रेट कर रहे हैं। वेल, लेट्स सी पार्लियामेंट क्या करता है। Well, that's all for today. Thank you and have a nice day.